नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब बिल्कुल फिट होंगे और स्वस्थ होंगे। तो चलिए एक और नए टॉपिक की तरफ चलते हैं। दोस्तों आज मेरे पास आप देख सकते हैं एक अर्जेस्ट फैन का ये किट जो है मेरे पास रिपेयरिंग के लिए आया हुआ है। चलिए इसमें आपको दिखाता हूँ इसमें प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि इसमें आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही है। तो चलिए मैं आपको इसको चला के दिखाता हूँ। तो इन्होंने इसमें रेगुलेटर लगा रखा है, आप देख सकते हैं। तो चलिए मैं इसको ऑन करके आपको दिखाता हूँ इसमें साउंड कैसी आ रही है। तो चलिए आपने देखा किस तरीके से कितना ये आवाज़ कर रहा है। तो चलिए इसको खोलते हैं और खोल के देखते हैं इसमें दिक्कत क्या है। तो मोटर इसको मैंने खोल लिया। चलिए इसको पंखड़ी को खोल लेते हैं। हम मोटर खोल के बाहर निकालते हैं। और दोस्तों वीडियो को आप पूरा देखें ताकि आपको समझ में आए। तो मैं पंखड़ी हटा करके अब इसको चलिए मोटर के स्टड वगैरह भी खोल लेते हैं इसको। तो चलिए इसको फटाफट से खोल लेते हैं। और दोस्तों वीडियो को हमेशा पूरा देखें। तो आप ये देखिए मैंने खोल के इसका रोटरी निकाल दिया है। अब ये देखिए इसका जो सापट बिल्कुल कट चुका है। मैं आपको दिखाता हूँ जूम करके। ये देखिए इसकी सापट जो दोनों साइड से कट चुकी है। तो इसका हम बूस भी बदल देंगे और सापट भी बदल देंगे, क्योंकि आवाज़ ज़्यादा आ रही थी, आपको मैंने सुनाया ही था। तो इसमें जो हम दोनों चीज़ों को चेंज कर देंगे। तो चलिए इसको हम पहले सापट को निकाल लेते हैं। तो हमने लकड़ी का गुटका ले लिया है, इस पर हल्का सा चोट मार करके निकाल देंगे। तो थोड़ी सी टाइट है, तुमने इस पर हल्का चोट मार के अब देखिए ये निकल चुका है बिल्कुल। तो आप इसी तरीके से आप निकाल सकते हैं। और बूस और सापट आप घर पे भी चेंज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। आप वीडियो में ध्यान से देखिए, स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाएंगे। तो आप देखिए मैंने पुराना वाला ये जो आप सापट निकाल दिया है। अब ये देखिए मैंने नया भी सापट और बूस लेके आया हूँ। तो आप ये देखिए ये वाली नई है, आप देखिए ये नया है। तो चलिए अब इसको हम रोटरी में फिट कर लेते हैं। तो वीडियो में आप बने रहें और ध्यान से देखें वीडियो को स्किप ना करें। स्किप करेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगी, कोई चीज़ मिस कर जाएगी तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है फिटिंग करने में। तो इस चीज़ का पूरा ध्यान रखें। फिर मैंने लकड़ी का गुटका ले लिया है, इस पर ठोक करके हम इसको फिक्स कर देंगे। तब देखिए इसको मैंने फिक्स कर दिया है। अब चलिए अब इसकी जो है बुश जो है वो भी हम चेंज करेंगे। तब पहले पुराने रिपीट निकाल कर पुराने बुश जो है हम इसका बाहर निकाल लेंगे। तो ये देखिए हमने इस पर रख दिया है। और इसे एक कील की मदद से, कील भी आप ले सकते हैं, नुकीला सेंटर पंच भी होता है, उससे भी आप कर सकते हैं। तो हमने ये निकाल दिया है पुराना निकाल के। इसके बाद नया जो है हम इसमें फिट करेंगे। तो चलिए फटाफट से इसको हम फिट कर लेते हैं। तो ये हमने इसको देखिए सापट को जो है रोटरी में हमने फिक्स कर दिया है। और वाशर वगैरह लगा करके इसको मोटर को हम टाइट करेंगे। तो वाशर अपने हिसाब से आप लगा लेंगे ताकि ज़्यादा प्ले ना हो। दोनों साइड आप वाशर लगा दीजिएगा और हिसाब से लगाए ताकि आपका इसमें ज़्यादा प्ले ना रहे, कि प्ले रहने से फिर मोटर में साउंड आ जाती है। मोटर का ये जो बुश जो है ना कटने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। बहुत से लोग जो इसको ज़्यादा प्ले छोड़ देते हैं, तो ऐसा ना करें। तो हमने लगा दिया। अब चलिए इसको कस के कनेक्शन करके फिर आपको दिखाएंगे कि मोटर में हमारी साउंड बंद हुई कि नहीं, किस तरीके से काम कर रही है। तो चलिए इसका हम
पहले नट को कस लेते हैं, इसके बाद जो है कनेक्शन इसका करेंगे। तो हमने नट को कस दिया है, अब सापट बिल्कुल फ्री घूम रही है। अब इसका हम कनेक्शन करेंगे। तो हम इसका कैपेसिटर पुराना वाला ही लगाएंगे क्योंकि ये ठीक है। तो हम इसी में पुराना ही लगा करके कनेक्शन करेंगे। और जब कनेक्शन का अब खोलते हैं मोटर, उस टाइम आप मेन जो होता है उसका आप एक निशान लगा ले ताकि आपको दिक्कत ना हो। क्योंकि कई बार ऐसा मोटर होता है कि तो उसमें 3 कलर के वायर भी होते हैं, मगर ये दोबारा वाइंडिंग हुई है तो इसमें एक ही कलर के 3 वायर निकाल रखे हैं। तो आपके लिए हम लोगों को तो चेक करके पता चल जाता है, लेकिन गांव में लोग खुद से अगर मोटर कोई खोल लेते हैं भाई, जो बिजली का काम अभी अभी सीख रहे हैं, तो उन्हें कनेक्शन के लिए दिक्कत होता है, तो वो अपना निशान लगा ले इस पर। तो हमने इसको कनेक्शन, इसको तार जोड़ दिया है। अब मेन लीड इसमें जोड़ करके आपको चेक करा देंगे। तो कैपेसिटर का कनेक्शन भी हो गया है, मेन लीड भी जोड़ देते हैं। और इसके मेन लीड में जिनका मोटर है वो इसमें रेगुलेटर का यूज़ किए हैं, क्योंकि ये किचन में लगा हुआ है तो अपने हिसाब से स्पीड कम ज़्यादा करने के लिए लगा रखे हैं। तो ये आपको मैं दिखाता हूँ। आप इस पर हमने कनेक्शन कर दिया। आप टेप जो है इस पर सापट पे टेप लगा करके आपको चेक कराएंगे, क्योंकि वैसे सापट घूम रही है या नहीं पता नहीं चलता है। तो मैं इस पर टेप लगा देता हूँ ताकि आप लोग को दिखे कि मोटर चल रही है कि नहीं चल रही। तो ये टेप मैंने लगा दिया। अब जो है हम लगा देते हैं। और दोस्तों, वीडियो अगर हमारी आपको अच्छी लगती है, अगर कुछ सीखने को मिलता है, तो वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, एक लाइक कर दीजिएगा। और सब्सक्राइब करने का कोई चार्ज नहीं होता है, तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आप ये देखिए मोटर में कोई आवाज़ नहीं है, मोटर में साउंड नहीं आ रही है। तो आपने देखा मोटर में बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही थी। और दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है, कुछ सीखने को मिलता है, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करने का कोई चार्ज नहीं होता है, कोई पैसे नहीं लगते हैं। तो चलिए हम पंखड़ी भी टाइट कर दिए हैं। तो ये आज की वीडियो थी छोटी सी, जो हमने कोशिश की है आपको दिखाने की। ये बिल्कुल फ्री घूम रहा है। अब चलिए इसको चला के चेक कर लेते हैं और इसके बाद आपको दिखाते हैं कि इसमें आवाज़ है कि नहीं है। तब देखिए रेगुलेटर मैं चालू करता हूँ, तो ये देख सकते हैं मोटर बिल्कुल फ्री घूम रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आज की छोटी सी वीडियो थी। तो चलिए फिर किसी और नई वीडियो में मिलेंगे दोस्तों। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। तो फिर किसी और वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।